होंडा BS6 यूनिकॉर्न 160 लॉन्च हो गई है और जो चेंजेस हुए हैं वो हम आपको आज बताने वाले हैं। और वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, इसमें हम आपको लास्ट में बताएंगे कि इसका प्राइस कितना इम्प्रूव हुआ है। ये एक कम्यूटेटर फैमिली बाइक है जो 160cc सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड फ्यूल इंजेक्टेड इंजन के साथ आई है, जिसमें जो पहले BS4 में 150cc इंजन मिलता था, अब 160cc इंजन मिल रहा है, जिससे माइलेज और परफॉर्म काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। टेक्निकल स्पेसिफिकेशन ऑफिशियली नहीं मिली हैं, जैसे ही हमें मिल जाएंगे हम आपको इसको इन्फॉर्म कर देंगे। BS6 और 160cc इंजन के अलावा इंजन किल स्विच और चासी को डिज़ाइन किया गया है, जिससे 8 mm की ग्राउंड क्लियरेंस बढ़ गई है और 24 mm का सीट की जो लेंथ है वो बढ़ गई है। साइलेंट स्टार्ट स्टॉप और स्टार्ट सिस्टम नहीं मिलेगा, क्योंकि जैसे कि हमको SP 125 में और एक्टिवा 125 में मिलता था, ये इसमें ये नहीं देखने में मिलेगा। 6 ईयर्स की वारंटी पैकेज है, न्यू HET ट्यूबलेस टायर्स है और प्राइस की देखिए तो बात करें 93,593 एक्स शोरूम प्राइस है, जो कि 12,852 महंगा हुआ है BS4 से। सो गाइज, ये थी वीडियो हमारी तरफ से आपके लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे इसका वॉक अराउंड रिव्यू, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।